A very good afternoon, 8th class. Dear students, how are you all? I hope you all are fine. So as you know that we are reading the chapter Nationalist Movement. Got it, students? Okay. So in previous video, we have discussed the reasons for the growth of nationalism. Okay. And what were factors that led to the growth of nationalism that we have discussed? And also we have discussed about the Arms Act and the Vernacular Press Act. Okay, but today, listen students, today we will study the formation of political organization. So listen students, before going about the chapter, let us understand again कि what is the meaning of nationalism? Nationalism क्या है? Is a sense of loyalty. Nationalism. Lism means what? A sense of loyalty. A sense of loyalty. Got this one? Loyalty and patriotism. Patriotism. Okay, patriotism, where? Towards one's own country. Where? Towards one's own country. This one. Now clear this one. Okay, so now the formation of National Congress. So the formation of National Congress. Clear this one? Okay, listen students carefully. In 1850, after 1850, many political organization, after 1850, after, got it? Because in previous video we have studied ki many political organization came up in different parts of the country. Clear this one? Why they come? We are reading the chapter Nationalist Movement. To unme kya tha? They totally against the British rule, okay? और उनके दिमाग में क्या चीज़ें थी? Lots of anger, the minds of the Indian peoples about the policy of British people and also the attitude towards the British rule. So इसलिए क्या था वो? Many of these association were regional in character, they were national in outlook and helped in the growth of political consciousness among the masses. Okay, so formation of Indian National Congress, founder किसने इसको बनाया? Founder by A.O. Hume. ये थे A.O. Hume. Okay, so चलो हम इसको एक small video से जानते हैं, the formation of National Congress और किन्होंने इसको बनाया और इसके बाद में president कौन बने. Clear this one? Okay, let's come. So students, the Indian National Congress was established in 1885 at Bombay. You can also note down the main points of about the Indian National Congress in your notebook. Clear this one? Okay, ye kab banayi gayi? In 1885 mein. Where? At Bombay. And in its first meeting at Bombay, 72 delegates from all over the country were present. It means students, 72 delegates क्या थे? वो हमारी पूरी country के हर जगह से आए और इन्होंने क्या किया? First meeting इसकी क्या की? Attend की. Clear this one? The early leadership was mainly composed of people from Bombay and Calcutta. And also there the early leaders of Congress include कौन कौन थे वो इसमें early leaders? दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, बद्रुद्दीन तैयब जी, डब्ल्यू सी बैनर्जी, सुरेंद्र नाथ बैनर्जी, रोमेश चंद्रदत्त, एस सुब्रमण्यम अय्यर,
एक्सेट्रा वर पार्ट ऑफ द अर्ली लीडरशिप ऑफ कांग्रेस। इसका मतलब जब शुरुआत में ये कांग्रेस को बनाया गया तो सबसे पहले उनके लीडर जो थे ये वो थे ये, ओके। और लिसन स्टूडेंट्स, द फर्स्ट सेशन ऑफ द इंडियंस, द फर्स्ट ऑफ मीटिंग इंडियंस इंडियन नेशनल कांग्रेस वॉज हेल्ड इन बॉम्बे इन दिसंबर 1885, ओके, एंड इट वॉज प्रेसाइडेड ओवर बाय मिस्टर डब्ल्यू सी बैनर्जी। क्लियर दिस वन? और लिसन स्टूडेंट्स, जो इनकी फर्स्ट मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में उन्होंने क्या चीज़ें रखी कि टू ब्रिंग टुगेदर द लीडर्स फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री सो एज टू डिस्कस द प्रॉब्लम फेस्ड बाय द पीपल एंड टू सजेस्ट सॉल्यूशन। उन्होंने ये उन्होंने बात रखी कि जो वो डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री में जहाँ जहाँ भी वो प्रॉब्लम फेस कर रहे थे उनके लिए उन्होंने क्या की, वो इकट्ठे हुए और वो बात रखी और जो बेहतर सॉल्यूशन हो सकते थे उस दौरान वो उन्होंने उस बारे में बात की। एंड और क्या उन्होंने बात की, टू रिक्वेस्ट द ब्रिटिश टू इन्वॉल्व इंडियंस इन एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन कंसर्निंग इंडिया। क्लियर? एंड टू डेवलप द फीलिंग्स ऑफ यूनिटी अमंग ऑल इंडियंस बाय इरेडिकेटिंग प्रेजुडाइसिस बेस्ड ऑन कास्ट क्लास रिलीजन और रेस। दिस वर और टू हैव एन ऑर्गेनाइजेशन पब्लिक ओपिनियन इन द कंट्री। ओके, सो स्टूडेंट्स, इट वॉज डिसाइडेड दैट एनुअल सेशन ऑफ द कांग्रेस वुड बी हेल्ड एवरी ईयर एट अ डिफरेंट प्लेस टू रिव्यू द प्रोग्रेस। और उन्होंने ये भी डिसाइड किया कि हर साल कांग्रेस का क्या होगी, मीटिंग होगी और वो हम डिफरेंट पार्ट्स कहीं भी देश के किसी भी कोने में हम उसको उस मीटिंग को रख सकते हैं और हम क्या करेंगे, आगे होने वाली प्रोग्रेस के बारे में बात करेंगे। और द सेकंड सेशन कहाँ पर किया गया, हेल्ड एट कलकत्ता वॉज प्रेसाइडेड ओवर बाय दादा भाई नौरोजी। क्लियर दिस वन? ओके, इट मीन्स लिसन स्टूडेंट्स केयरफुली, जो फर्स्ट मीटिंग थी दैट वॉज प्रेसाइडेड ओवर बाय मिस्टर डब्ल्यू सी बैनर्जी एंड जो सेकेंड मीटिंग हुई कहाँ हुई, कलकत्ता में। फर्स्ट मीटिंग कहाँ थी, बॉम्बे में, और सेकेंड जो कलकत्ता में हुई वॉज प्रेसाइडेड ओवर बाय दादा भाई नौरोजी। क्लियर? एंड लिसन स्टूडेंट्स, इन इट्स फर्स्ट 20 ईयर्स द कांग्रेस वॉज मॉडरेट इन इट्स ऑब्जेक्टिव्स एंड मेथड्स। How? During the period, the main demand of Congress was about getting a greater voice for Indians in government and administration. एक बात ध्यान से समझेंगे students, जब starting में during the early years Congress was led by the moderate leaders, okay? और इसमें क्या था, उनकी बिल्कुल भी demand नहीं थी कि उनको क्या है, अपने देश को freedom दिलानी है। स्टार्टिंग में उनकी बिल्कुल भी सोच नहीं थी कि हाँ वो इस चीज़ के ज़रूर ख़िलाफ़ थे, ब्रिटिश की पॉलिसी क्या थी और उनका एटीट्यूड क्या है टुवर्ड्स द इंडियन, इस चीज़ के वो बिल्कुल ख़िलाफ़ थे, लेकिन उनकी डिमांड नहीं थी कि उनको फ्रीडम हासिल करनी है, आज़ादी दिलानी है अपने देश को। ओके, अब हम ये जानेंगे जितने भी मॉडरेट लीडर्स थे उनकी क्या डिमांड थी और वो किस चीज़ में बिलीव करते थे, ओके, और वो क्या करते थे। चलो हम पहले उस चीज़ को देखते हैं। ओके, सो स्टूडेंट्स, सम ऑफ द डिमांड्स मेड बाय द कांग्रेस ड्यूरिंग दिस पीरियड आर एज फॉलोस। द कांग्रेस वांटेड बेटर रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंडियंस इन द लेजिस्लेटिव काउंसिल। ओके, वो क्या चाहते थे कि हाँ हमारे इंडियंस हैं वो भी लेजिस्लेटिव काउंसिल का पार्ट बने। एंड इंट्रोडक्शन ऑफ द लेजिस्लेटिव काउंसिल इन दोज प्रोविनेंसेस वेयर नन एग्जिस्टेड एंड द कांग्रेस मेड अ डिमांड फॉर सिविल सर्विस एग्जामिनेशन टू बी हेल्ड इन इंडिया ऑल्सो। और इंडिया में भी जो सिविल सर्विस जो एग्जाम होता है वो रखा जाए। एंड द कांग्रेस ऑल्सो डिमांडेड अ सेपरेशन ऑफ जुडिशरी एंड एग्जीक्यूटिव द रिपील ऑफ आर्म्स एक्ट एंड फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। क्लियर? लिसन स्टूडेंट्स केयरफुली, मॉडरेट्स बिलीव किस में बिलीव करते थे, इन पीसफुल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स।
एंड लिसन स्टूडेंट्स, जितने भी मॉडरेट लीडर्स थे वो क्या करते थे, बिलीव दैट द ब्रिटिश रिस्पेक्टेड फ्रीडम एंड जस्टिस, ओके, एंड इफ द गवर्नमेंट वॉज मेड अवेयर ऑफ द फीलिंग्स ऑफ इंडियंस इट वुड ईजिली एक्सेप्ट द जस्ट डिमांड्स मेड बाय द इंडियंस. Clear this one. And they were famous for their simple demands and they used constitutional and peaceful methods to realize them. Got it? And after that we will get to know the demands of the moderates. कि जो ये नेशनल कांग्रेस बनाई गई उसमें जो लीडर्स थे उनकी क्या डिमांड थी. So the desire of the government was that the government should introduce a number of reform. Got it? And also they wanted a large share in government and expansion and reform in the legislative council. The demand, the Arms Act to be repealed, executive should be separated from the judiciary and Indians should be appointed at a higher post. और जैसे कि as you know that we have studied in previous video about the Arms Act, क्या थी वो Arms Act और Vernacular Press Act थी. इस बारे में उन्होंने भी demand रखी और ये भी कहा कि Indians को भी जो भी इतने भी higher post है उनको भी वहाँ पर मौका मिले, उनको भी वहाँ पर job मिले, post मिले, okay. And abolition of tax, development of modern industries and more were their main demand. ये भी उनकी main demand थी. And education, irrigation, medicals and health facilities were their other demands from the government. और ये भी उनकी क्या थी, अलग demand थी जो कि उन्होंने government के सामने रखी, okay. और listen students, जो demand थी वो तो उन्होंने रखी लेकिन उनका methods क्या था. The methods of the moderates, they had a great faith in peaceful and constitutional. Okay, वो चाहते थे कि जितने भी उनकी demands हैं वो पूरी शांति के साथ वो government के सामने रखें और उनको इसी तरीके से आगे भी चलाया जाए. So they used press and annual session propaganda and they organized meeting, speeches, resolutions and position for the opinion and placed there. एंड लिसन स्टूडेंट्स, और बाद में क्या हुआ, दे पब्लिश्ड न्यूज़पेपर, रोट आर्टिकल्स एंड मोबिलाइज्ड पब्लिक ओपिनियन एंड दे इवन सेंट कमीशंस टू इंग्लैंड टू एक्सप्रेस देयर पॉइंट ऑफ व्यू. एंड लिसन, ओके, और इसके बाद हम वी विल गेट टू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ मॉडरेट्स. क्या थी, जो मॉडरेट्स थे पेव्ड द वे फॉर मैनी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म एंड दे इंस्टिल्ड नेशनलिस्टिक sentiment among the Indians and they laid the foundation of national government movement. Okay, but listen students, the policy and the program of the moderates were criticized by some people. Wo criticize kiya gaya, us baat ko nakara gaya. Kyun? Their efforts towards the progress of the national movement can't be ignored and their contribution in organizing public opinion and replacing the demand of the people before the government cannot be ignored. And national consciousness was created by them for the Indians and they tried to unite the people. And useful work like a national awakening, political education and unification of Indians was done for them. And listen students, baad mein kya hua? By the end of 19th century, the peaceful methods of moderate leaders failed to make the British accept their demand. और जितने भी मॉडरेट लीडर थे वो अपनी डिमांड को पास कराने के लिए और डिमांड जितनी भी उनकी डिमांड थी उनको क्या थी, गवर्नमेंट के सामने रखा लेकिन वो उसको वो फेल्ड हो गई इसमें. एंड लीडर्स लाइक लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल क्रिटिसाइज्ड द मॉडरेट्स फॉर देयर पॉलिटिक्स ऑफ पार्टीशन. क्रिटिसाइज किया उन्होंने, ओके, विच अकॉर्डिंग टू देम हैड प्रूव्ड इनएफेक्टिव एंड दे बिलीव्ड स्टूडेंट्स कि मोर एग्रेसिव फ्रॉम ऑफ स्ट्रगल इज रिक्वायर्ड टू मेक द ब्रिटिश लिसन टू देयर डिमांड्स. और ये जितने भी थे लीडर, इन्होंने क्या सोचा
कि हाँ हमारा एग्रेशन ही क्या और जो हम स्ट्रगल करेंगे उसी के कारण ही ब्रिटिश हमारी डिमांड्स को मानने के लिए तैयार हो जाएंगे. सो दीज लीडर्स वर कॉल्ड रेडिकल्स और एक्सट्रीमिस्ट. गॉट इट? इट मीन्स लिसन स्टूडेंट्स, जितने भी लीडर्स थे वो टू पार्ट्स में बट गए, टू पार्ट्स में डिवाइड हो गए. जो फर्स्ट था मॉडरेट्स था, वो चाहते थे कि हम शांति से जितनी भी हमारी डिमांड्स हैं वो मनवाएं, और जो एक्सट्रीमिस्ट थे अब वो इस बात को उन्होंने नकार दिया कि यस, कि शांति से कोई भी काम नहीं होगा, उसके लिए हमें स्ट्रगल करना है तो हमें अपना एग्रेशन दिखाना पड़ेगा और वो ज़ोर से उन चीज़ों को सुनाना पड़ेगा. ओके, द रेडिकल्स कॉल्ड फॉर अ स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल एक्शन सच एज स्ट्राइक, बॉयकॉट और मास डेमोन्स्ट्रेशन टू पुश टुवर्ड्स देयर डिमांड्स. और उन्होंने क्या किया? स्ट्राइक की, बॉयकॉट किया. ओके, और अपनी डिमांड को रखने के लिए. फॉर देम द अल्टीमेट गोल वॉज अटेनमेंट ऑफ स्वराज, और यहीं से स्वराज वर्ड आया. बाल गंगाधर तिलक सेड, उन्होंने क्या बोला? स्वराज इज माई बर्थ राइट एंड आई शेल हैव इट. स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूँगा. द रेडिकल्स एंड देयर मैथड्स बिकेम मोर पॉपुलर विद द पब्लिक. ओके, एंड लिसन स्टूडेंट्स केयरफुली. एज द रेडिकल मूवमेंट ग्रू स्ट्रॉन्गर, जैसे जैसे बढ़ता गया, the British began to look for ways and means to break the unity among Indians. और ब्रिटिश ने क्या सोचा कि हमें जितने भी इंडियंस हैं इनके बीच की जो यूनिटी है इनको तोड़ना होगा ताकि ये हमारे खिलाफ कुछ भी काम ना कर पाएँ. So they tried to do this through the partition of Bengal and by sowing the seed of communication among Indian पीपल. और उन्होंने क्या किया यहाँ पर? बंगाल का पार्टीशन, बंगाल को बांट दिया. ओके, एंड दे मोटिवेटेड मुस्लिम्स टू फॉर्म अ परमानेंट पॉलिटिकल एसोसिएशन ऑफ देयर ऑन. इट मीन्स उन्होंने बंगाल को टू पार्ट्स में डिवाइड किया, एक पार्ट दिया हिंदू को और दूसरा पार्ट दिया मुस्लिम को. ओके, चलो अब हम इसके बारे में जानते हैं कि ये क्या चीज़ थी. Bengal was partitioned in 1905 by Viceroy Curzon. Okay, at that time the Bengal was the largest province of British India. It included Bihar and parts of Odisha, and administrative convenience was cited as the reason for the partition of Bengal. And most of the analysts believed that the partition was done to reduce the influence of Bengali political and to split the Bengal people. Okay, and students listen, Lord Curzon, the Governor General of India, partitioned Bengal into East Bengal and West Bengal. वेस्ट बंगाल वॉज टू कंपराइज ऑफ हिंदू मेजोरिटी. किसको दिया गया वेस्ट बंगाल? हिंदू मेजोरिटी को. और ईस्ट बंगाल हैड अ लार्ज मुस्लिम पॉपुलेशन, और ईस्ट बंगाल किसको दिया गया? मुस्लिम पॉपुलेशन को. एंड ही क्लेम्ड, उसने क्या क्लेम किया इसके लिए कि सिंस बंगाल वॉज अ वेरी बिग स्टेट, पार्टीशन ऑफ बंगाल वॉज नेसेसरी फॉर एडमिनिस्ट्रेशन इफिशियंसी इन द प्रोविनेंस. और उन्होंने इसके पीछे ये रीज़न बताया कि बंगाल को टू पार्ट में डिवाइड करने के पीछे हमारा ये रीज़न है. लेकिन मेन रीज़न क्या था? कि वो यूनिटी को तोड़ना चाहते थे इंडियंस की. ओके, और उसके बाद में क्या हुआ? इफ़ेक्ट्स ऑफ द पार्टीशन ऑफ बंगाल क्या हुआ? पीपल ऑल ओवर इंडिया वर एंग्री विद द पार्टीशन ऑफ बंगाल. ओल्ड सेक्शंस ऑफ द कांग्रेस अपोज्ड इट. Large public meetings and demonstration were held to protest and the decision. Got it? And the struggle against the partition of Bengal came to be known as the Swadeshi movement. It was strongest in Bengal but was felt in other parts of the country as well. It was known as the Vande Mataram movement in Andhra. And listen, student, carefully.
द पार्टीशन ऑफ बंगाल वॉज अ पार्ट ऑफ द डिवाइड एंड रूल पॉलिसी ऑफ द ब्रिटिश, कि डिवाइड बांट दो इनको और फिर तब राज करो, ये उनकी मेन पॉलिसी थी इंडियन की यूनिटी को तोड़ने की. ओके और उसके बाद कौन सा मूवमेंट स्टार्ट हुआ, स्वदेशी मूवमेंट एंड बॉयकॉट मूवमेंट. और क्यों हुआ, क्योंकि लोगों के अंदर बहुत सा गुस्सा उठ गया था किसके लिए, अबाउट द ब्रिटिश रूल. एंड व्हाट मेन एम्स ऑफ स्वदेशी मूवमेंट, वो क्या थे, अपोज द ब्रिटिश रूल एंड इनकरेज द आइडियाज ऑफ सेल्फ हेल्प, स्वदेशी एंटरप्राइज एंड इनकरेज नेशनल एजुकेशन एंड यूज ऑफ इंडियन लैंग्वेज. मीन्स लिसन स्टूडेंट्स केयरफुली, क्या हुआ कि जो पार्टीशन हुआ बंगाल का, इन्फ्यूरिएटेड पीपल ऑल ओवर इंडिया एंड ऑल सेक्शंस ऑफ द कांग्रेस, द मॉडरेट्स एंड द एक्सट्रीमिस्ट. जो कांग्रेस टू पार्ट्स में बटी थी, एक मॉडरेट लीडर में और एक एक्सट्रीमिस्ट लीडर में, वो क्या हुए, अपोज्ड इट. उन्होंने इस चीज़ की बहुत ही अगेंस्ट हुए वो इस चीज़ के. लार्ज पब्लिक मीटिंग एंड डेमोन्स्ट्रेशन वर ऑर्गेनाइज रखी गई. यू कैन सी, आप देख सकते हैं, लार्ज पब्लिक मीटिंग्स एंड डेमोन्स्ट्रेशन वर ऑर्गेनाइज. ओके एंड इन प्रोटेस्ट अगेंस्ट द पार्टीशन, ये जो बांटा गया था बंगाल को बांटा गया था, इसके प्रोटेस्ट के लिए अगेंस्ट द पार्टीशन क्या किया गया, द इंडियन लीडर्स स्टार्टेड द स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट ऑन August 7, 1905 में. एंड इट वॉज ऑल्सो नोन एज द वंदे मातरम मूवमेंट. ओके यानी कि सिर्फ अपने देश की चीज़ों का ही हम इस्तेमाल करेंगे और बाहर से ब्रिटेन से आने वाली हर चीज़ का हम क्या करेंगे, घोर विरोध करेंगे, हम उन चीज़ों को यूज़ नहीं करेंगे. इंडियन वर आस्क्ड टू यूज़ इंडियंस गुड्स फॉर स्वदेशी थिंग्स एंड टू बॉयकॉट द ब्रिटिश गुड्स. द स्वदेशी मूवमेंट गेव अ ग्रेट बूस्ट टू इंडियन इंडस्ट्रीज. और इसके कारण क्या हुआ, जो भी हमारे इंडिया की इंडस्ट्रीज थी उनको काफ़ी बहुत बूस्ट मिला, फ़ायदा मिला उस चीज़ का, कि मैनी स्वदेशी कंपनीज, फैक्ट्रीज, बैंक्स एंड मिल्स वर ओपनड. ओके एंड पीपल ओपनली बॉयकॉटेड इंग्लिश गुड्स. एंड लिसन स्टूडेंट्स, the radicals advocated mass mobilization and boycott of British institution and goods, and some leaders also suggested the use of revolutionary violence to overthrow British rule. ओके और लेसन स्टूडेंट्स, उसके बाद क्या हुआ, जो स्वदेशी मूवमेंट हुआ वो स्प्रेड द नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट्स अमंग द मासेस एंड इट गेव द एक्सट्रीमिस्ट द अपॉर्चुनिटी टू लीड द नेशनलिस्ट मूवमेंट. ओके और जो गवर्नमेंट थी उन्होंने क्या किया, अरेस्टेड द लीडर्स एंड स्प्रेड अ रिन ऑफ टेरर टू सप्रेस द एंटी पार्टीशन मूवमेंट, जो कि इसके खिलाफ थे जितने भी लीडर थे उनको अरेस्ट किया. ओके एंड ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को उन्होंने ख़त्म करना चाहा बट फेल्ड टू क्रब इट. At last, in 1911, the British government had to repeal the partition of Bengal. Repeal means to undo law, to official and the validity of a law. खत्म करना पड़ा उन्हें इस चीज़ को. Okay? और उसके बाद क्या आया, मुस्लिम लीग, कि the All Indian Muslim League was formed at Dhaka in 1906 में. ओके बाय अ ग्रुप ऑफ मुस्लिम लैंडलॉर्ड्स एंड नवाब, ये इकट्ठे हुए. द लीग सपोर्टेड द पार्टीशन ऑफ बंगाल. ओके एंड सम सीट्स इन द काउंसिल वर रिजर्व्ड फॉर मुस्लिम्स. द लीग वांटेड द रिप्रेजेंटेटिव्स फॉर दोज सीट्स टू बी इलेक्टेड बाय मुस्लिम वोटर्स एंड दिस डिमांड्स वॉज विलिंगली कंसीडेड बाय द गवर्नमेंट इन 1909 में. ओके और उसके बाद क्या, स्प्लिट इन कांग्रेस क्या हुआ, कि द ड्यूरिंग देयर वाज अ स्प्लिट इन द कांग्रेस इन 1907 में, द मॉडरेट्स वर अपोज्ड टू द यूज ऑफ एनी काइंड ऑफ वायलेंस. इसके सारे टुर्र टुर्र
ओके एंड क्या हुआ, आफ्टर द स्प्लिट द कांग्रेस केम टू बी डोमिनेटेड बाय द मॉडरेट्स एंड हाउ एवर द टू ग्रुप्स रीयूनाइटेड इन दिसंबर 1915. In 1916, the Congress and the Muslim League signed the historic Lucknow Pact and they decided to work together for representative government in the country. Clear this one? So, till then study here students. Read this chapter attentively and in next video, we will study the remaining topics of this chapter. Okay, so thank you and have a nice day.